मोर दिख गया भाई। अरे फिर से एक बार, कैसे लड़ते हैं ये गंदे लड़के। बहुत अच्छा दाव लगाते हुए शाश्वत बनर्जी ताड़ी को या बचते हुए नाइस दिखाते हुए, थोड़ा सा चिल्ला के उन्होंने थोड़ा वीकनेस पॉइंट दिखाया, बट बड़ी गंदी तरीके से चिल्लाते हुए ताड़ी को या। रात भर खर्राटे मारने के बाद, नींद खराब करने के बाद आज ये मेरे को मैगी खिला रहा है। मैगी खिलाएंगा भाई, अच्छी एक नंबर लगने को होना मैगी। निकाल उसको, कचरे में फेंक। एक काम नहीं सिखाया घर में, इधर देख। ये इंसर्ट उन्होंने मैगी बना ली है, चम्मच नहीं लिए, रुको बताता भी इनको। एक ही चम्मच लूंगा यार मैं। आज फिर घूमने निकल गए हम लोग। आज आए ऋषिकेश के मार्केट में। ऋषिकेश की गलियां छान मारेगा। यहाँ का मार्केट बहुत लंबा है भाई। जानकी झूला आगे पड़ेगा। जानकी झूला आगे है और 1-2 किलोमीटर। क्या माहौल रहा होगा भैया। कल 22 जनवरी था ना, यहाँ बहुत सही माहौल रहा होगा। बहुत सही होगा। तो अभी और बहुत आएंगे ना। बहुत है, अभी मथुरा बाकी है, ज्ञानवापी बाकी है। हो सके तो मथुरा में भी हम होंगे जब बनेगा। गाड़ी बुक की है हम लोगों ने यहाँ से नव्या बाइकर जोन से। अच्छा है भाई, यहाँ पे 300 रुपये में हमको बाइक मिल गई, गाड़ी मिल गई 2। आ गए हैं ऊपर नीर वाटरफॉल। अभी भाई आगे जा रहे हैं अपने। टिकट लेने के लिए रुके हैं, 30 रुपये टिकट लगती है ऊपर जाने के लिए। आवाज़ आ रही है पानी वाटरफॉल की, झरने की। डूबेगा क्या तू उसमें? आज नहीं कल कर लिया था। आज नहीं क्या? वैसे क्या डूबते रहते क्या तू झरने में? नहीं, कल दिया था पानी के अंदर आप लोगों ने। राफ्टिंग अलग है, झरना अलग है। झरने में तू कूदेगा तो मिलेगा ही नहीं। ये झरना ऐसा है, इसमें क्या नहाने का स्पेस भी है, तो आप नहा भी सकते हैं। नहीं तो नहीं करेंगे ना, ठंडा बहुत है पानी। तो भाई देख लेना वाटरफॉल। चलो वापिस। भाई थक गए क्या? थोड़े से, लेकिन बहुत मजा आ रहा। क्या साफ पानी है। पीछे व्यू देख सकते हो। जैसे जैसे और ऊपर जाते जा रहे हैं वैसे वैसे और सुंदर होते जा रहे पहाड़। सनसेट देखने मिलेगा आज। ये ऐसे लिए जाते हैं मजे। ऐसा पहाड़ी वाड़ी उत्तराखंड में इतने लंबे लंबे पहाड़ियों में आना, झरने में जाना। ये क्या साले चिल्लर लोग कहीं भी ऐसे छोटे मोटे इधर चले जाते पब में। हम तो जाएंगे भाई पहाड़ियों में, उत्तराखंड। और देवभूमि बस गई हमारे दिल में। और की हो या चलो, कुछ भैया ने बताया कि थोड़ा ही दूर है। बहुत सही है। सांस फूल रही है बेचारे की। तेरे लिए जड़ी बूटियाँ ढूंढता है यहाँ पे। यहाँ से ऐसी जा रही है, ये साफ सुथरा पानी, और ये जा रही नीचे तक के। ये इतना बड़ा पहाड़। अभी कतर, अरे ये किसकी टट्टी पड़ी। ये अभी इतने कोंटे से जा रहे हैं भाई हम। देखो कहाँ खड़ा है, अगर गिरा तो गांड की हड्डी टूट जाएंगी। ये हमारी अब तक की सबसे ऊंची चढ़ाई। पहाड़ी इतने बड़े बड़े साले, जब से पैदा हो तब से सबसे ऊंची चढ़ाई चढ़ाऊँ मैं। कभी चढ़े ही नहीं इतना ऊपर हम लोग, लेकिन बहुत मज़ा आ रही। इसकी फट रही है बेचारा। आना भाई, जल्दी आना भाई। तो भाई मेरी सलाह तो ये रहेंगी, जो भी है पहाड़ी में आ रहा है ज़्यादा होशियारी ना करे, वरना ऐसी गांड के बल गिरोगे। स्लिप डिस्क तो होंगी, वो साला डिस्क तुम्हारे नड्डे पे आके अटक जाएंगी, इतनी ऊपर है। हार्ट बीट फास्ट हो गई है। हर हर महादेव। भाई ऊपर आजा, बहुत सही व्यू आ रहा भाई। ये पहाड़ी इतनी ऊंची है कि उड़ते उड़ते चील आपकी आंख निकाल सकती है। भाई खत्म ही नहीं हो रहा है तो। चील से सतर्क रहिए, सावधान रहिए। हमको एक चील दिखी, हम वीडियो नहीं ले पाए उसका। चील की आंख बहुत तेज है और उसके पंजे उतने ही खतरनाक। हम हर हर महादेव बोल के चढ़ते जा रहे हैं ऊपर, हमको जोश आते जा रहा है। एक साथीदार को चक्कर आ रहे, उसके गांड के बल गिरने की संभावना ज्यादा हो गई है। सन किस्ट हो गया भाई में। क्या नज़ारा है भाई। इधर कैंप लगे, लगता प्राइवेट प्रॉपर्टी आगे मंदिर है लगता है। वाह, बहुत ऊंचा आ गया हो भाई। उत्तराखंड के पहाड़ बहुत ऊंचे हैं। बस ऐसी लड़की चाहिए, एक ऐसी बीवी चाहिए जो उत्तराखंड के इतने बड़े बड़े पहाड़ चढ़ने आ जाए, इतने ऊंचे। बस शादी कर लूँगा उससे, फिर कोई दिक्कत नहीं मेरे को। नीचे जाने का समय हो गया, जाएंगे नीचे। गंगा आरती भी करना है भाई, चलो जल्दी। ये पैर देख कर आना। कूदते रहता भाई मैं, ऐसा पहाड़ ऊंचा है, मेरे को डर नहीं है। देख
आज ऋषिकेश की गंगा आरती देखेंगे। आरती शुरू हो रही है। नमः कमलाशनाय नमः शुद्धाशनाय नमः वानो वेदते घोषकमयः अग्निर्जपामनवः भगवान आदिवर्धन श्री शत्रुघ्न जी के पावन चरणों का आशीर्वाद, माँ गंगा के पावन चरणों का आशीर्वाद लेकर के गंगा आरती चालू होने वाली है। ये ऋषिकेश की गंगा आरती। गंगा आरती हो गई। ऋषिकेश की गंगा आरती बहुत अच्छी होती है। मैं रिकमेंड करूंगा कि सब आओ। हर जगह की है गंगा आरती, अलग महसूस होती है। खाना खाने बैठे और यहाँ देखो पूरा उत्तराखंडी वैसा है। यहाँ पे गर्म पानी है भाई। ये भोजनालय में गर्म पानी मिला पहली बार हाथ धोने। तो हर जगह ठंडा पानी मिलता था एकदम बर्फ वाला। खाने में क्या है? खाने में कढ़ाई पनीर, पनीर बटर मसाला, शाही पनीर, मटर पनीर, पालक पनीर, छोले पनीर, पनीर हांडी, पनीर पसंदा, पनीर कोरमा, कोला पनीर, पनीर टिक्का मसाला, पनीर भुर्जी, पनीर प्याज। ये काम करता था भाई पहले। राजमा मसाला, आलू पालक, मलाई कोफ्ता, दम आलू, टमाटो, चीज़ टमाटो, कश्मीरी दम आलू। सही है? नहीं अभी और थोड़ा, ये तो बहुत कम बताया आपने तो। आपकी जॉब ले लूँ भैया। ये चोर है, लोगों की नौकरी खाता है ये। बोल दिया ऐसा छोले भटूरे बोल दी। टाइम वेस्ट क्यों कर रहा हो? ये खाना खा के हो गया हमारा। ये भैया देख रहे हो, ये मैं नहीं खाऊंगा बोल के हमसे ज़्यादा खा लिए। ऐसे है देखे, बोला मैं नहीं खाऊंगा, गाजर का हलवा पूरा खा गए, दूध पूरा पी गए। एकदम लोमड़ी, दो मुके।